सो हे गाइज वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। सो गाइज आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप भी यूज करते हैं वन प्लस का कोई भी डिवाइस, हमारे पास भी है जो वन प्लस का 11 आ रहा है। आपके पास कोई भी वन प्लस का डिवाइस है एंड इस डिवाइस के अंदर अगर आपके पास जो है कॉल से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आप किसी से बात करें तो आपकी आवाज़ अच्छे से नहीं जा रही है, तो आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए क्या करेंगे, अपने सेटिंग्स को ओपन करेंगे। सेटिंग्स ओपन हो जाने के बाद अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल अप करके नीचे आना है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। साउंड से वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है एंड नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है क्लियर वॉइस। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर वॉइस, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे स्क्रॉल अप करेंगे तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, मैंने तो ऑलरेडी सारी सेटिंग्स को ऑन करके रखा भी था। अगर आपने ऑन नहीं किया तो इसको देख सकते हैं यहाँ पे। तो आपको बता दूं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे जो है आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर की तरफ। अगर आप इसको ऑन नहीं किए हैं तो देख सकते हैं आपकी आवाज़ कुछ इस तरह से जाएगी फ़ोन पे बात करते समय। और अगर आप इस सेटिंग्स को ऑन कर लेते हैं तो आपकी आवाज़ अगले के पास कुछ इस तरह से जाने वाली है। तो आप समझ ही सकते हैं कि आपको इस सेटिंग्स को यूज करना है या फिर नहीं आना है। अगर आप इस सेटिंग्स को यूज कर लें तो आपकी आवाज़ बहुत ही साफ जाएगी, और अगर आप इस सेटिंग्स को ऑन नहीं करते हैं तो कुछ इस तरह से जाएगी। तो आप समझ सकते हैं कि यह सेटिंग कितनी इंपॉर्टेंट है आपकी वन प्लस डिवाइस के साथ।